तो सच बताना आपने ओट्स का नाश्ता कब किया था? फटाफट से है ना मैं आपको अच्छी सी है ना रेसिपी बताती हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो इसके लिए पहले है ना मैंने ओट्स को है ना पीस लिया, 2 कप करीब ओट्स लिए थे और उसके बाद में इसको अच्छे से ना पानी डाल दिया है और उसमें नमक डाल दिया टेस्ट के हिसाब से और थोड़ा सा दही डाल दिया, फिर सोडा डाल दिया इसमें और थोड़ा थोड़ा करके इसमें और पानी ऐड करती गई और उसके बाद में इसका ऐसा है ना पेस्ट बना लिया और बस उसके बाद में ना तवे पे इसको ऐसे डाल दिया है और उसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल दिया और उसके बाद में फिर पनीर इसके ऊपर से डाल देंगे, फिर चाट मसाला डालेंगे, मिर्ची, प्याज और ये सब गाजर, इसमें सब सब्जियां डाल देंगे। आप अपने पसंद की सब्जियां डाल सकते हो और बस इसको है ना अच्छे से निकाल लेंगे। देखो कितना अच्छा बन के तैयार हो गया। आप सब्सक्राइब कर लेना।